के। ड्राइवर कहीं गए हुए हैं तो चलिए इनसे जानते हैं। तो कहाँ तपकरा की ओर से आप जसपुर जा रहे थे? जसपुर। तो करीबन कितना बजे हुआ ये करीबन 11 बजे के आसपास अचानक जो है यहाँ टायर फटने से? अचानक से। हाँ, अचानक फटा ना। अचानक से फटा। और देख सकते हैं वहाँ जो निशान। नमस्कार, मेरा ब्रांड न्यू ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। इस वक्त हूँ मैं NH 43 तपकरा कुनकुरी रोड में, और तपकरा की ओर से जा रही थी एक ट्रक, जिसका दोनों टायर एक साथ फटने से बाल बाल बचा है ड्राइवर। चलिए कितना खतरनाक दृश्य है मैं आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ। देख सकते हैं ये है NH 43 तपकरा कुनकुरी रोड, और यहाँ जो है तपकरा की ओर से एक ट्रक जा रही थी और अचानक जो है दोनों टायर एक साथ फटने से बाल बाल बचा है ड्राइवर। और देख सकते हैं यही वो ट्रक है CG 11 BH 9667, और इसमें माल लोड है। ये जा रही थी बिलासपुर से माल लोड करके जसपुर, और एक साथ जो है दोनों टायर देख सकते हैं कैसे फटा है। फटने की वजह से जो है ड्राइवर बाल बाल बचा है, और एक साथ दोनों टायर फट गया है। अब फट तो गया है, साथ में रिंग को छोड़ दिया है। देख सकते हैं रिंग से टायर पूरा अलग हो गया है, और वहाँ से फटा है टायर, और यहाँ जाके संभाल लिया गया है गाड़ी को। अगर यहाँ गाड़ी नहीं संभलता तो ड्राइवर का बचना जो है नामुमकिन था, ताकि गाड़ी पलट जाती और कुछ भी हो सकता था। तो देख सकते हैं यही वो ट्रक है, और ये जो है NH 43 तपकरा कुनकुरी रोड, और ये जो है तपकरा की ओर से जसपुर की ओर जा रही थी गाड़ी, और अचानक जो है दोनों टायर फट गया और कंट्रोल में ले लिया है गया गाड़ी को, नहीं तो फिर कुछ भी अनहोनी हो सकता था। तो चलिए ड्राइवर साहब यहाँ मौजूद है, जानते हैं कैसे हुआ। तो देख सकते हैं जो है 11:30 बजे दिन की जो वारदात मौके पे ऐसा हुआ है, और यहाँ मौजूद क्लीनर हैं जो खलासी होते हैं ट्रक के। ड्राइवर कहीं गए हुए हैं तो चलिए इनसे जानते हैं। तो कहाँ तपकरा की ओर से आप जसपुर जा रहे थे? जसपुर। तो करीबन कितना बजे हुआ ये करीबन 11 बजे के आसपास अचानक जो है यहाँ टायर फटने से? अचानक से। हाँ, अचानक फटा ना। अचानक से फटा। और देख सकते हैं वहाँ जो निशान दिख रहा है आपको, वहीं पे टायर जो है फटा है, और वहाँ से फटने के बाद कंट्रोल ड्राइवर कर लिया ट्रक को, नहीं तो कुछ भी हो सकता था। तो भगवान भरोसा है कि कंट्रोल हो गया, काहे कि माल लोड था गाड़ी, और एक साथ दोनों टायर फटा है। गाड़ी कहाँ की है? ये गाड़ी जांजगीर का है। जांजगीर का है, और बिलासपुर से माल भरे थे जसपुर के लिए। जसपुर खाली होना था, उसके बाद फिर बिलासपुर बिलासपुर जाते। फिर अभी कैसे कीजिएगा बिना टायर का? अभी तो टायर लेने गए आएगा तो टायर को फिट करेंगे, उसके बाद में पार्टी वाले के पास जाके। अब आज तो होगा नहीं खाली, आज तो नहीं होगा। कल जो भी अब जैसे सामान वामान लाएंगे ना तो करवाएंगे। अब कस्टमर भी लेना ही पार्टी के पास लेना ही माल को। तो देख सकते हैं ये लोग जो है अभी मुसीबत में फंसे हुए हैं यहाँ पे, क्योंकि ऐसा जगह में टायर फटा है ना जहाँ इन लोग को कोई साधन नहीं मिल सकता है, क्योंकि यहाँ से कुनकुरी की दूरी कम से कम 15 किलोमीटर है, और कुनकुरी नहीं जाएंगे तो ये लोग को ना टायर मिलेगा ना कोई मिस्त्री मिलेगा। तो ऐसा सिचुएशन में जो है काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है ड्राइवर लोगों को। तो आप सभी से भी थोड़ा सा निवेदन है, ऐसे मुसीबत में जो फंसे ड्राइवर हैं उनका सहयोग करें। देख सकते हैं ये जो टायर दोनों एक साथ फटा है, और ऐसा फटा है कि आप ही देख सकते हैं। और टायर जो है वहाँ फटा, और वहाँ से गाड़ी यहाँ तक आया और कंट्रोल हो गया। देख सकते हैं यहाँ जो है फटा था ट्रक का टायर, यहीं पे फटा, और यहाँ से जो है ट्रक चल के वहाँ तक गया है। तो ड्राइवर का सूझबूझ से ट्रक वहाँ कंट्रोल हो गया, नहीं तो कुछ भी अनहोनी हो सकता था। और चलिए ऐसा घटना किसी के साथ ना हो। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।